क्या आप बिटसेट 2022 में एक अच्छा स्कोर लाना चाहते हैं? क्या आप बिट्स पिलानी जैसे प्रीमियर इंस्टीट्यूट में एडमिशन पाना चाहते हैं? तो अगर हाँ, तो आपकी इस जर्नी को आसान बनाने के लिए हमारी टीम आपके लिए लेके आई है बिटसेट क्रैश कोर्स बैच 4। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस कोर्स की क्या खासियत है। तो ये कोर्स को जो है डिजाइन किया गया है बाय द एक्सपीरियंस टीम ऑफ बिटसियर्स, जिन्हें ऑलरेडी आइडिया है कि बिटसेट की लेवल ऑफ डिफिकल्टी किस तरीके से होती है, आपके क्वेश्चंस का वेटेज किस तरीके से होता है, एंड आप किस तरीके से अपनी स्पीड एंड एक्यूरेसी को बूस्ट कर सकते हैं एग्जाम के लिए। क्योंकि आप जानते हैं कि बिटसेट इज ऑल अबाउट स्पीड एंड एक्यूरेसी, और अगर आपकी स्पीड अच्छी रही तो आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे एंड ज्यादा से ज्यादा जो है स्कोर ला पाएंगे, जिससे आपको जो है आपकी डिजायर्ड ब्रांच और कैंपस मिल जाए, तीनों कैंपसेस में से। अब ये जो कोर्स है ये हमारा स्टार्ट हो रहा है 10th मई से, और अभी फिलहाल इस कोर्स पे जो है आपको एक स्पेशल डिस्काउंट कूपन कोड भी मिल रहा है, जो कि आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो तुरंत ही जाके इस कोर्स में एनरोल करिए ताकि आपको जो है वो डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल जाए। अब यहां पे तो हमने आपको बता दिया कि ये कोर्स आपके लिए किस तरीके से बेनिफिशियल हो सकता है, लेकिन अब जो है हम ये भी जानेंगे कि हमारे जो प्रीवियस बैच के स्टूडेंट्स हैं उनका आखिर इस कोर्स के बारे में क्या नजरिया है, किस तरीके से इस कोर्स ने उनके कॉन्फिडेंस को बूस्ट किया और उनको क्या क्या फायदे दिखे, ताकि आप लोग खुद भी डिसाइड कर पाए कि आपको ये कोर्स में एनरोल करना चाहिए या फिर नहीं। Hi everyone, I'm Kashish. I'm from Haryana and I have joined BitSat Crash Course Batch 1. I must say that this course is Bible for all BitSat aspirants. I was surprised by Bhaiya short tricks. If a question is taking 1.5 to 2 minutes by general method, Bhaiya short trick can solve it in 10 to 15 seconds literally. And I have not found those short tricks on Google also, they're original. Also, we don't have to go to YouTube and search for motivation for BitSat aspirants, as Bhaiya will tell us the Bitspilani stories, that original stories, and that will blow up our mind, also keep us motivated. There's not much time in joining BitSat Batch 1, but I have seen so much improvements in me. For example, डेफिनेटली मोटिवेशन, पहले जो कोविड-19 में हम सब स्टूडेंट्स के साथ प्रॉब्लम थी कि हम मोटिवेटेड नहीं रहते थे, कंसिस्टेंट नहीं थे। देन भैयास की स्टोरी सुन के मैं तो डेफिनेटली कंसिस्टेंट हो चुकी हूँ, मोटिवेटेड हो चुकी हूँ। सेकंड, डेफिनेटली स्पीड सॉल्विंग एंड एक्यूरेसी, प्रैक्टिस के साथ धीरे धीरे स्पीड भी इंक्रीज़ हो रही है और एक्यूरेसी डेवलप हो रही है। भैयास की शॉर्ट ट्रिक्स बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही हैं। एंड थर्ड थिंग, आई एम सेविंग सो मच टाइम बिकॉज़ अब मुझे गूगल पर जाकर सर्च नहीं करना पड़ता बिटसेट कंटेंट के लिए, मुझे एक ही वेबसाइट पर सारा कंटेंट मिल जाता है। वीडियो लेक्चर्स, क्वेश्चन सॉल्विंग सेशंस, प्रैक्टिस DPPs, क्वेश्चन बैंक एंड ऑल्सो मॉक टेस्ट ऑल्सो। सो दिस कोर्स इज हेल्पिंग मी सो मच एंड थैंक यू सो मच भैयास। आई एम वेरी हैप्पी बाय जॉइनिंग दिस कोर्स। हेलो गाइज़, माय नेम इज़ कुणाल। तो मैंने बिटसेट क्रैश कोर्स का बैच 1 शुरू होने के साथ ही परचेज़ कर लिया था और तभी से इसको फॉलो कर रहा हूँ। मोस्टली इस कोर्स से 2 फ़ायदे मिले मुझे। फर्स्टली तो कि ऑल्टरनेट डेज़ पर लेक्चर्स आते हैं और DPPs मिल जाती है, जिससे बिटसेट के क्वेश्चन का आइडिया लग जाता है। सेकेंडली, लाइव क्वेश्चन सॉल्विंग सेशन होते हैं, जिससे और कुछ कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाते हैं। और मेन बात यह है कि उसमें शॉर्ट ट्रिक्स पता चल जाती है, तो उससे स्पीड बढ़ जाती है क्वेश्चन को सॉल्व करने की। हाँ, इस कोर्स में शॉर्ट नोट्स मिलते हैं तीनों सब्जेक्ट के, जिसमें से मैंने अभी तक फिजिक्स की यूज़ करे हैं, तो उससे फार्मूला का रिवीजन जल्दी से हो जाता है। और कुछ की कॉन्सेप्ट्स भी हैं जो चैप्टर में बीच बीच में लिखे हुए मिलते हैं, जिससे कि पूरे चैप्टर का ओवरऑल फास्ट रिवीजन हो जाता है। तो मुझे कोर्स काफ़ी सही लगा और बिटसेट के लिए यूज़फुल है। Hi, I am Sachit from Kerala and I am a dropper. First of all, I would like to thank both Harshal Bhaiya and Supreet Bhaiya for this amazing BitSat crash course. It has really boosted my preparation and made me more efficient. The recorded classes and the DPPs are very well curated, and we have live question solving sessions every alternate days. Harshal Bhaiya teaches us amazing short tricks, which may seem very obvious, but we might not have thought with that particular approach. With every question that I solve successfully, I gain tremendous confidence and feel closer to achieving my dream. Finally, to anyone who is confused whether to buy this course or not, I would like to say this course is for you and you must go for it. 10K चैलेंज को once again thanks a lot. Guys, my name is उज्ज्वल। मैंने बिटसेट का क्रैश कोर्स 2 स्टार्ट होते ही परचेस कर लिया था और तब से उसको फॉलो करता आ रहा हूँ। मुझे इस बैच से बहुत से फ़ायदे मिले हैं। फर्स्टली, हर्षल और सुप्रीत भैया ने अपने लेक्चर्स में हर एक चैप्टर को, हर एक टॉपिक को बहुत ही प्रिसाइज, एक्यूरेटली और वेरी शॉर्टली
कंप्लीट करा है, जिससे मेरी सारी की सारी थ्योरीज इजीली कवर हो जाती है। सेकंड, इस कोर्स में मुझे तीनों सब्जेक्ट के शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइडेड है, जिसमें मुझे फार्मूलाज और बहुत से इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं, जिससे चैप्टर का इजीली ओवरऑल रिवीजन कंप्लीट हो जाता है। थर्ड, इस कोर्स में हर एक लेक्चर के साथ आपको 2 DPPs मिलते हैं और उसके साथ उसके सॉल्यूशंस भी मिलते हैं, जिससे मेरी बिट सेट के लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाती है और मैं अपने आप को जज कर पाता हूँ कि मैं किस पॉइंट पर स्टैंड करता हूँ। और हाँ, जो क्वेश्चन सॉल्विंग सेशंस होते हैं उसमें हमें शॉर्ट नोट सिखाए जाते हैं, जो कि बहुत ही हेल्पफुल होते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। साथ ही साथ हमें क्वेश्चन को अप्रोच करने का तरीका बताया जाता है, जिससे हम हर एक क्वेश्चन को बहुत ही ईजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो डेफिनेटली मुझे ये कोर्स लेके मेरी बिट सेट के प्रिपरेशन में एक बूस्ट मिला है और मुझे कोर्स काफ़ी अच्छा लगा, और हाँ, ये बिट सेट के प्रिपरेशन के लिए बहुत यूज़फुल है। Hi, my name is Aditi and I've taken the 10Q Challenge BitSat Crash Course. This course has been amazing for me. You're provided with everything that you possibly need, be it question banks or notes or even tricks to remember some of the concepts. The video lectures are very crisp and they summarize the whole chapter in the best way possible with all the concepts and formulas that you would need. The notes are also very well written and the questions are also of the BitSat level. The one thing that I really liked about this course is that we are taught alternate ways to solve the questions that helps us to get to the answer quickly. The crash course has been a great confidence builder for me, and I'm very thankful to the 10Q Challenge team for creating such a well-structured and amazing crash course. Hello, I am batch 1 student in this BitSat crash course by 10Q Challenge. Feeling more confident after joining in this course. Short tricks in the live sessions and the DPPs after the session gives more confidence in this examination. Solving DPPs in a time-bound manner gives more confidence, and the short notes provided by our mentors is very effective, helps in revising the concept very fast. I will definitely say that this course give me an edge in this competitive examination. Thank you very much.